टिकट हमें से ऑनलाइन मिलेगी तो आई एम श्योर कि आपका फ़ोन पे पेटीएम वगैरह चलता हो। बंदर बंदर ही दिखे हैं। में भी घूम सकते हो मगर वो मज़ा नहीं आएगा जो आप पैदल चल के अलग अलग जगह। तो पंछी ग्रह की वीडियो अलग से आएगी जो कि बहुत बड़ी वीडियो बन जाएगी वरना। नीला पीला मकाओ मकाओ। ये है लाल नीला मकाओ। बेयर आइड कोकटोस पोकेटो। भाई पब्लिक काफ़ी अच्छी खासी आ रखी है तो आती है यहाँ पे, लोग आते हैं, काफ़ी ज़्यादा लोग आते हैं। अफ्रीकन ग्रे पैरेट। भाई काला मुर्गा। तो भाई आपको ऐसे छोटे छोटे पंछी है वो मिल जाते हैं इसमें। यारी दोस्ती है साथ में। दिखाता हूँ तोते की। तो इसमें जो तोते तो आपने देखे हैं, ये तोता, ये है हिरन भन तोता। कहाँ है कहाँ है? तो यहाँ पे कुछ भी नहीं है, राइट। ये है रेड जंगल फॉल। ये देखो मुर्गा देख लो आप। मुझे मगरमच्छ और शेर देखना है। अगर मगरमच्छ और शेर दिखेंगे तो मेरा पैसा वसूल नहीं होगा। तो जर्नी स्टार्ट है बारी मगरमच्छ और शेर देखने की। तभी तो आया मैं चिड़ियाघर, ठीक है। इंडियन पिकॉक, ये सिल्वर प्लेजेंट। ज़ेब्रा फिंच, भाई काइट, ब्लैक काइट। कितनी प्यारा लग रहा है, बहुत ही ब्यूटीफुल।
आउल। कैसे कर रहे हैं? एक फोटो खींचो ना। हम तो जोड़ नहीं